नमस्कार दोस्तों, ये है सीलिंग फैन का स्टेटर। इसकी दोनों बेरिंग निकल नहीं रही है। स्टेटर को फिट है। ये कैसे निकालते हैं वो आज मैं आपको दिखाऊंगा। इसके लिए हम कूलर बनाएंगे। निकल गया। अभी हम ऊपर का बेरिंग निकालने का कूलर बनाएंगे। या मार्क करेंगे। ये भी कट करेंगे।
अगर ये कूलर बनाने का वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।